अपने लक्ष्य तक पहुंचना। सफल सफल व्यक्ति कौन है? अच्छा, आपके हिसाब से सफल व्यक्ति कौन है? ये भैया बताएंगे, सफल व्यक्ति की परिभाषा उत्तर दो। चाय पीता हो, एक गिलास चाय पी रहे हो गया सफल। ये भैया बताएंगे सफल व्यक्ति का परिभाषा, सफल व्यक्ति की परिभाषा क्या है? आपके हिसाब से सफल व्यक्ति कौन है? ये मूछ वाले भैया बताएंगे। पीली टी शर्ट, पीली शर्ट। बताइए आपके हिसाब से सफल व्यक्ति कौन है? आप किसे मानते हैं सफल? उत्तर दो। हमारे बंदी भाइयों से भी अभी पूछूंगा, उत्तर तैयार रखिएगा। आपके हिसाब से सफल व्यक्ति कौन है? उत्तर दो। जो चोरी करता हो,